सेमीलूनर वन। डब साउंड जो होगा वो प्रोड्यूस होगा ड्यू टू क्लोजर ऑफ सेमीलूनर वन। जैसा कि हम लोग अभी देख रहे हैं, देयर आर टू टाइप्स ऑफ हर्ट साउंड। फर्स्ट इज लव एंड सेकंड इज डब। लव इज लो पिच्ड एंड फॉर लॉन्ग ड्यूरेशन लो पिच होगा लेकिन लंबे समय के लिए होगा। and this sound लव इज प्रोड्यूस्ड ड्यू टू क्लोजर ऑफ ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड हर्ट। the sound dub is high pitched and for short duration and it is produced due to closure of